हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑल अबाउट टेक। क्या आपके फ़ोन का भी लेफ़्ट स्पीकर काम नहीं कर रहा है? आईफोन एक्स से लेके आईफोन 12 प्रो मैक्स तक जो आपका ये लेफ़्ट स्पीकर होता है, क्या वो काम नहीं कर रहा है? तो आज हम देखते हैं कि हम इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक म्यूज़िक प्ले करके बताता हूँ। तो आपने कुछ नोटिस किया, जो आपका आईफोन एक्स से लेके 12 प्रो मैक्स तक जो आईफोन आते हैं उसमें जो इनबिल्ट स्पीकर होते हैं वो दो तरह के होते हैं। जैसे कि ये जो आपको राइट साइड में दिख रहा है, ये एक इनबिल्ट स्पीकर होता है आईफोन। और जो दूसरा स्पीकर होता है वो यहाँ पे होता है, ऊपर ऊपर के कॉर्नर में एक स्पीकर आता है। और जो आप जो लेफ़्ट स्पीकर की बात कर रहे हो वो एज अ माइक्रोफोन काम करता है। तो जैसे कि आप सुन सकते हो, मैंने अभी म्यूज़िक प्ले किया है तो बस ये स्पीकर से आवाज़ आएगी। और ये जो थर्ड जो ग्रिल दिख रहा है आपको, इसके अंदर एक माइक्रोफोन इंस्टॉल है। जो आप कभी रिकॉर्ड करते हो, जो आपका वॉइस कॉल होता है, जो आपका कॉलिंग का जो भी फंक्शनलिटी वर्क करता है वो यहाँ से करता है, इस माइक्रोफोन से आवाज़ जाती है। तो आपको इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि आपका लेफ़्ट स्पीकर काम नहीं कर रहा है। तो आपका फ़ोन बिल्कुल सही है, आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।